شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها محترم حضرات و خواتین چھوٹے بچوں اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رمضان ہم کو عطا فرمایا ہے یہ اس کا کرم ہے اللہ کی نوازش ہے اور اللہ جو نعمتیں عطا کرتے ہیں اس نعمتوں کے تعلق سے سوال بھی کرتے ہیں بہت سارے ایسے ہیں اس دنیا میں رمضان ان کو ملا ہے لیکن وہ عبادتیں نہیں کر پا رہے ہیں یا تو اپنے صحت کی وجہ سے یا ملکی مسائل کی وجہ سے یا حالات کی وجہ سے اللہ نے آپ کو اس گھر میں جمع فرمایا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے اس مناسبت سے نعمت کی قدر اگر ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا مزید بدلہ آپ کو عطا کرتے ہیں برکتیں عطا کرتے ہیں خاص کر ہر سال جو ہمارا رویہ ہوتا ہے کہ شروع میں ایک دو دن مسجدیں بھری رہتی ہیں اس کے بعد آہستہ آہستہ لوگ گھٹتے جاتے ہیں یہ ایک رسم ہے رواج ہے جو چلا آ رہا ہے اللہ تعالیٰ ساروں کو توفیق دے اور اسی لیے علماء سلف نے کہا ہے کہ اگر کوئی مسجد سال بھر نہیں آتا رمضان میں آ جاتا ہے تو ہم اسے برا بھلا نہیں کہیں گے وہ تائب ہو کر آیا ہے اللہ کا بندہ ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے لیکن میں سارے بھائیوں اور بہنوں سے کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے ایام معدودات یہ چند دن ہیں جو بڑی تیزی کے ساتھ ختم ہو جائیں گے اور وہ دن ہمارے پاس ہے تو 29 ہیں یا تو 30 ہیں لیکن چار پانچ دن تو نہیں ہیں جیسے لوگ کرتے ہیں شروع کے چار دن آئے اس کے بعد بھاگ گئے اور یہ عادت اچھی عادت نہیں ہے قرآن مجید کے مطابق یہ منافقوں کی عادت ہے جو اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں آپ کو تو معلوم ہے کہ 29 دن یا 30 دن تو کم از کم ہے یا آپ کے قرآن میں کوئی اور چیز لکھی گئی ہو کہ نہیں چار دن پڑھ لیے تو بس ہے چار دن آپ عشاء کی نماز میں بھی حاضری کمی ہو جاتی ہے چھوڑیے تراویح کا معاملہ دوسری بات ہے لیکن فرض نمازوں میں بھی حاضری کم ہو جائے تو یقیناً یہ افسوس کی بات ہے اور یہ اس کا تقاضا کرتا ہے کہ اس پر کچھ کہا جائے اور سنا جائے تو بہر کیف میں جتنے احباب ہمارے ساتھ ہیں سب سے میں کہوں گا کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں رمضان کی برکتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں یہ رمضان اللہ تعالیٰ کی قربت عطا کرنے کے لیے آتا ہے اسی لیے کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے مقصد بتایا لعلکم تتقون شاید کہ تم متقی بن جاؤ 29 دن 30 دن میں آپ اور ہم تقوی کی دولت حاصل نہ کر سکیں تو اور کیا کر سکیں گے جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جنت میں سب سے زیادہ کون لوگ جاتے ہیں تو کہا التقوی وحسن الخلق تقوی اور حسن خلق اچھے اخلاق یہ دو چیزیں اگر ہوں تو جنت میں سب سے زیادہ لوگ جاتے ہیں تو آپ اور ہم کوشش کریں ہمارے اندر اخلاق کی تو کوئی کمی نہیں لیکن تقوی کی یہ آبیاری بہت ضروری ہے تقوی پیدا کرنا بہت ضروری ہے تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے سلوک کو بہتر کر لیں اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اپنے اڑوس پڑوس کے ساتھ اپنے ہمسایوں کے ساتھ ملنے جلنے والوں کے ساتھ آپ کا سلوک اچھا ہو بہر کیف ہمارے بھائیوں نے ہم سے گزارش کی تھی کہ اس رمضان کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہم سنیں گے تو بہر کیف تو یہ چیز ایسی ہے جو اضافی چیز ہے تراویح نماز یہ تو ہم پڑھتے ہی ہیں اور کچھ دینی باتیں سن لیتے ہیں جب جمع ہوتے ہیں تو تاکہ ہمارے علم میں اضافہ ہو
और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, आप बहुत बुलंद अखलाक पर फाइज हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से पूछा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे, तो कहा कि कान खुल्कुहु अल-कुरान, आपके अखलाक कुरान के मुशाबे थे। जितने मेरे साथ बैठे हैं, नौजवान हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, तो आप इसकी तर्जुमानी कर सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से दो चार वाक़यात बयान कर सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ढकी छुपी नहीं है। आपने वो हदीस पढ़ा होगा, यकीनन जब भी शाबान का महीना आता है तो खुतबा और वाइजीन बड़े शौक से इस हदीस का जिक्र करते हैं। हदीस सही है, हदीस सही है, इसमें कोई तामुल नहीं है, लेकिन ताज्जुब होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की कोई बात छुपी नहीं रही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो फरमाते हैं, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए, अपने चप्पल रख लिए, चादर सही किया, सो गए और वो समझे कि मैं भी सो गई हूँ, और कुछ देर के बाद उठे, अपनी चादर को तह करके रख दिया और चप्पल भी अपने तैयार कर लिए और आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और फिर बंद भी किया तो छुपके से दरवाज़ा बंद किया। अब उसके बाद निकल गए बाहर, तो मैं सोई नहीं थी, मैं जाग गई। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं भी पीछे पीछे चली, देखती हूँ अल्लाह के नबी कहाँ जाते हैं। हाँ, बकी गए, बहुत देर तक दुआ किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर वहाँ से वापस हुए। वो अंधेरा ज़माना था, लाइटिंग का ज़माना तो नहीं था, और जैसे ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस पलटे, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी वापस पलटी। आप तेज चलते तो ये और तेज चलती, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे में दाखिल होने से पहले बिस्तर पर बढ़ गई, ये जैसे सो रही, और सांस है कि जल्द आने वाले का सांस ऊपर नीचे होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के नबी थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, आयशा क्या बात है, आपकी सांस इतनी ऊपर नीचे क्यों है? तो पहले तो सोचा कि टाल दें, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर तू नहीं बताएगी तो ऊपर वाला तो बता देगा। बात साफ है। तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अच्छा है कि मैं खुद ही बता दूं, ऊपर वाले के बताने से पहले मैं खुद ही बता दूं। तो उन्होंने सारा वाकया बयान किया कि मैं, आप उठे तो मैं भी आपके साथ चली, और जब वापस हुए तो मैं भी वापस हुई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे सीने पर हाथ मारा, कहा कि आयशा क्या तू समझती है कि अल्लाह और उसका रसूल तेरे साथ बेइंसाफी करेगा, अल्लाह और उसका रसूल तेरे साथ बेइंसाफी करेगा। तो कमरे में थी, जिब्रील मेरे पास आए, लेकिन उस वक्त जिब्रील कमरे में दाखिल नहीं हो सकते थे, इसलिए कि उस सोने का वक्त था, आदमी के जिस्म पर कपड़े, कहा कि सोने का वक्त था, जिब्रील बाहर खड़े, उन्होंने मुझे पुकारा और मैं साथ गया। अल्लाह ने हुक्म दिया कि मैं बकी के लोगों के लिए दुआ करूं। देखा आपने, एक ऐसा मौकफ है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मोमिनों को बतलाया गया, आपके अखलाक बतलाए गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी के साथ कैसे अखलाक आपके हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सीरत पढ़ने का मकसद ये होता है कि आप अपनी ज़िंदगी में उसे लागू करें, अपनी ज़िंदगी में उसे आप लागू करें। और कान खुल्कुहु अल-कुरान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कुरान जैसे थे, कुरान जैसे थे। तो रमज़ान को सीरत के नज़र से जब आप देखेंगे तो जितना अच्छा रमज़ान को पहचान सकेंगे कोई और शक्ल नहीं होगी। आप रमज़ान मुबारक के महीने ही को ले लीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसमें सीरत क्या थी। चांद दिखता है, दिखने से पहले, दिखने के बाद मोमिनों को बशारत सुना रहे हैं, अताकुम अताकुम शहरुम मुबारक, मुबारक महीना तुम्हारे पास आया है, तुफ्तहु फीही अबवाबुल जिनान, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, मरदतुल जिन और बड़े बड़े सरकश जिनों को कैद कर दिया जाता है, मोमिनों को खुशखबरी सुना रहे हैं।
ایک طرح کا بالکل خوشی کا ماحول لوگوں میں پیدا کر رہے ہیں. رمضان مبارک جب آتا ہے اور بات شروع ہوتی ہے رویت ہلال سے, چاند دیکھنے سے. ایسا نہیں کہا کہا کہ چاند دیکھے تو روزہ رکھو, چاند دیکھے تو افطار کرو, عید مناؤ. بالکل سری سری بات کہہ دی. اور پھر قیام اللیل سے لے کر من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, یعنی رمضان کی تراویح کی فضیلت بیان کی گئی. بہر کیف ہم کوشش کریں گے, ہمارے پاس جتنا وقت ملتا ہے آدھا گھنٹہ یا 40 منٹ, کہ سیرت کے جو میں نے الرحیق المختوم کی کچھ باتیں میں نے چاہا کہ آپ کے سامنے پیش کروں. یہ سیرت اس لیے پڑھی جاتی ہے کہ میرے نبی کو آپ اپنے نبی کو پہچانے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے اخلاق حسنہ اپنے اندر پیدا کریں, ان کے جیسا سلوک اپنوں سے برتیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابعت, جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دو چیزیں اپنا لو تمہاری زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک چیز تو میں نے بتا دی, پہلی چیز کیا تھی؟ تقوی. آرام آسان بات, تقوی. اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب ہی میں بتا دیا. دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا. یہ کیسے زمانے میں لوگ اپنے کے سامنے سجدہ کروا رہے ہیں, جاہل لوگ جو ہوتے ہیں لوگوں کو اپنے سامنے سجدہ کرواتے ہیں, لوگوں سے اپنی پوجا پرستش کرواتے ہیں, یہ طاغوت ہیں. ایسے زمانے میں آپ اللہ کے نبی کو اپنا رہنما بنائیں, ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, یہ دو چیزیں اگر ہماری زندگیوں میں ہیں تو ہماری زندگی خیر و برکت والی بن جائے گی انشاءاللہ. تو کچھ باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے تعلق سے تھی. جب کتاب شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ انہوں نے وہ سیرت کی کتاب لکھی اور دنیا میں سب سے مشہور کتاب نکلی اور سب سے پہلا پرائز ان کو دیا گیا, اور یہ صاحب کتاب ہیں جو جن کے ساتھ ہم زندگی کے بہت سارے ایام گزار چکے ہیں. انہوں نے مجھے ایک پیپر بھی لکھ کے دیا کہ یہ عبد الواحد اچھے آدمی ہیں, ہمارے ساتھ دعویٰ کرتے ہیں. تو مدینے میں ہم لوگ جاتے تھے, بیٹھتے تھے, بہت سادہ مزاج رہتے تھے, بہت سادہ مزاج, تواضع, ان کی ساری عاجزی. تو انہوں نے یہ کتاب لکھی, ایسا محسوس ہوتا ہے آپ اس کتاب کو سنیں گے پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ ہم اس مدینے کے ماحول میں ہیں. اگر صحیح معنی میں اگر آپ پڑھیں گے سنیں گے لگے گا کہ مدینہ اور مکے کے ماحول میں آپ جی رہے ہیں. تو کتاب کو انہوں نے شروع کیا سب سے پہلے عرب, جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس محل وقوع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا گیا. تو یہ عرب جغرافی لحاظ سے کہاں ہوتا ہے؟ ریڈ سی, اور اسی طرح اس کا جو جغرافی ماحول ہے اس کو انہوں نے بتایا کہ عرب کہاں پڑتا ہے, عرب کی وہ سرزمین کون سی ہے. تفصیل کا ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا, صرف مختصر ہم بتائیں گے. اس کے بعد انہوں نے عرب قوموں کا تذکرہ کیا. یہاں ہم ہندوستان میں ہیں, جب بھی یہاں کی باتیں آتے ہیں تو یہاں کے لوگوں کا تذکرہ ہوتا ہے, ہاں یہاں جو قومیں بستی ہیں اس کا تذکرہ ہوتا ہے. چونکہ ہمارا تعلق اسلامی نظریے سے, ہم اسلام جہاں سے نکلا ہے اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, تو عرب قوموں کا تذکرہ کیا گیا کہ وہ کون سے قومیں تھیں, عرب عاربہ, عرب مستعربہ, ان تمام چیزوں کا انہوں نے یہاں ذکر کیا ہے انشاءاللہ. اس کے بعد جو چیز اہم, جو بات ہمارے ساتھ ہوتی ہے, عرب مستعربہ یعنی وہ ابراہیم علیہ السلام جن کے جد امجد تھے. ابراہیم علیہ السلام جن کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ بڑا لمبا قصہ آپ نے پڑھا ہوگا, اس بات کو اچھی طرح ذہن میں رکھیں کہ ساری باتیں ہم سنتے آتے ہیں. اب تک جتنی عمر ہماری, بہت ساری باتیں ہم سن چکے ہیں. ہم نے نہیں کیا نہیں سنا کہ ابراہیم علیہ السلام اور نامی مقام میں پیدا ہوئے, ان کے باپ یا چاچا جیسے الگ الگ روایتیں ہیں بت بناتے تھے, سارا واقعہ قرآن میں موجود ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا یا ابا, اے ابا جان آپ ان بتوں کی پرستش کیوں کرتے ہیں؟ لا تعبد الشیطان, کبھی انہوں نے کہا شیطان کی پوجا مت کرو, ان الشیطان کان الرحمن عصیا, شیطان تو رحمان کا نافرمان ہے. تو ایک زمانے کے بعد باپ نے آپ کو
कह दिया कि नहीं तुम घर से निकल जाओ तो बाप को छोड़ा, बाप काफिर है, इस्लाम नहीं लाता है, छोड़ा कि मुआहिद नहीं बनता है, वहां से चले और वहां से हिजरत कर लिया। उसके बाद फलस्तीन आए तो एक लंबा सफर उन्होंने किया और उसके बाद फिर आप मिस्र पहुंचे। तो आपने वाकया सुना होगा कि आपकी जो बीवी आपके साथ थी, आपके साथ आपकी बीवी थी, वो जब वहां पहुंचे मिस्र में तो मिस्र के जो बादशाह उस वक्त था फिरौन, जो भी मिस्र का बादशाह होता था उसे फिरौन कहते थे, उसने गलत निगाह जब डाली, उसकी नीयत खराब हुई, अल्लाह ताला ने उस पर आदाब के तौर पर कुछ ऐसी चीजें नासिल की कि वो बाद में तायब हो गया। बाद में उसने अपनी बेटी या लौंडी, इस सीरत का इख्तलाफ है, कोई इब्राहिम अलैहिस्सलाम से शादी कर दी, हाँ, जिसका जिनका नाम हाजिर या हाजरा था। तो कहते हैं कि फिर उनसे औलाद पैदा हुई तो सारा ने हसद, सारा के दिल में थोड़ा ये पैदा हुआ कि मुझसे औलाद नहीं है। बाद में वो घर से निकले और उसे कहा कि मक्के की सरजमीन में बेआब हो गया, जमीन में छोड़ दें। तो मक्का उस वक्त आबाद तो नहीं था, तो वहां कोई चीज भी नहीं थी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी और बच्चे को लाकर वहां छोड़ दिए, जैसे हम जानते हैं। तो वहां अरब कबीला आबाद हुआ और अल्लाह ताला ने अपने कुदरत से जमजम का कुआं वहां निकलवाया और वो खानदान बढ़ते बढ़ते एक अरब खानदान वहां रोनुमा हुआ। ये सारी तफसील हम जानते हैं, बहुत सारी दफा हम सुन भी चुके हैं, पढ़ भी चुके हैं। इसी तरह एक और चीज, इन्होंने इस किताब में बहुत सारे उस वक्त के हालात का जिक्र किया कि उस वक्त अरब हुकूमतें और सरदारियां कैसी थीं। उस जमाने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में मबूस किए जाने पैदा होने से पहले अरब की सरदारियां कैसे होती थी, वहां के सियासी हालात क्या थी। तो जैसे हम लोग जानते हैं कि अरबों के पास अपनी कोई हुकूमत तो नहीं थी, लेकिन दो बड़ी हुकूमतें थी जो उनके मातहत में वो लोग चलते थे। एक ईरानी हुकूमत थी फारस और रोम, ये दोनों हुकूमतें थी जिनके इसमें वो लोग चलते थे और यहां एक लंबा तस्किरा इन्होंने किया है। तो बहुत सारे बादशाहों के नाम इन्होंने जिक्र किया, यमन के बादशाह और इसी तरह शाम के बादशाह, फारस के बादशाह और हिजाज की इमारत किन के हाथों में थी, ये सारी चीज़ें इन्होंने जिक्र किया है। और आपने कभी पढ़ा होगा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अपने बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम को वहाँ छोड़ा अरब वो मक्के की सरजमीन में, तो कभी आते थे अपने बेटे की हालत दरियाफ्त करने के लिए। कितनी मरतबा आए हैं कोई उसकी कैद नहीं है, दो मरतबा, तीन मरतबा। कभी आए तो इस्माइल अलैहिस्सलाम नहीं थे, तो उनकी जो बेनी बहू जो थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, उसे पूछा कि ये कैसे हैं। तो उसने शिकायतें की, तो उन्होंने कहा कि ऐसा करो तुम अपना चौक, इस्माइल आ जाए तो कहना कि चौखट बदल लें। तो वो समझ गए कि बाप क्या कहकर गए हैं, तो उन्होंने अपनी बीवी को तलाक दे दी, जैसे सीरतों में ये सारे वाक्यात आते हैं। दूसरी मरतबा जब आए तो वो जो बहू थी उसने शुक्र के अल्फाज कहे, लेकिन सीरत ये बताती है कि जैसे भी हालात हो औरतों को सब्र करना चाहिए, शुक्र करना चाहिए, जो आज की सबसे बड़ी जरूरत है। आज इसी वजह से हम लोग देखते हैं घरों में दराड़े हैं, घरों में इंतिशार का एक तरह की कैफियत है कि औरतें चाहती हैं कि सारी नेमतें हमारे पास आ जाएं। ऐसा नहीं हो सकता है। नहनु कसमना बैनहुम मईशतहुम फिल हयाति दुनिया, अल्लाह ताला ने रोजी रोटी तकसीम कर दी, किसी को 19 किसी को 20। आदमी सब्र करे, हालात बदलते हैं, एक ही तरह के हालात नहीं होते हैं, लेकिन हमारे पास सब्र करने के अलावा कोई चारा नहीं है। लेकिन कोशिश करें, हलाल जराए से कमाने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कितनी ऐसी औरतें थीं जो इत्र बेचती थी, एक औरत थी अत्तारा, इत्र बेचती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में वो अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु की बीवी भी थी, जो आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछती है कि क्या मैं अपना सदका अपने शोहर अब्दुल्ला बिन मसूद को दे सकती हूं। कौन किससे पूछ रही है,
बीवी पूछ रही है, पहले तो वो कहती है कि अब्दुल्ला बिन मसूद से आप जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछें कि क्या मैं मेरा सदका तुमको दे सकती हूँ। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या कहा, नहीं मैं नहीं जाता, आप खुद जाके पूछो। मैं जाके कैसा पूछूंगा? तो वो जाकर जब पूछी तो बड़ा लंबा वाक्या है। तो मालूम यह होता है कि औरत हर हालत में सब्र करे, जैसे इस सारी बातों से मालूम होता है। बहुत सारे कबाइल का इन्होंने यहाँ तस्करा किया है और अरब सरदारियों का भी इन्होंने यहाँ तस्करा किया। उसके बाद एक और चीज़ जिसके बारे में वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने से पहले, सारी बातें पैदाइश से पहले की बातें, अल्लाह के नबी सल्लम के पैदा होने से पहले की बातें हैं, अभी तो अल्लाह के नबी सल्लम पैदा नहीं हुए हैं। तो अरब के लोग कौन सा दीन मानते थे? इस्माइल अलैहिस्सलाम तौहीद परस्त थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिन्होंने तौहीद की आबियारी की थी। लेकिन चलते ज़माने के साथ साथ कुछ ऐसा हुआ, जैसे कहते हैं अरब का एक सरदार था बनू खुजा का, जिसका नाम था अम्र इब्न लही। अम्र इब्न लही वो अरब का सरदार था, वो बड़ा नेक आदमी, खैरात करने वाला, बड़ा अच्छा आदमी था और दीन से बड़ी दिलचस्पी भी थी। तो एक मर्तबा वो आदमी क्या करता है, सीरिया जाता है, शाम जाता है। शाम जाकर वहां देखता है कि वहां के लोग बुतों की पूजा करते हैं। तब तक मक्के में बुत नहीं है, मक्के में बुत नहीं है। शाम जाकर उसने देखा कि वहां लोग बुतों की पूजा करते हैं, इसको बड़ा अच्छा लगा। ये वापस आते आते बगल में दो बुत लेकर वहां से आया। जैसे आप दिल्ली बैंगलोर गए तो केक बिस्किट लाते नहीं, हाँ बच्चे मांगेंगे अब्बा क्या लाए, ये क्या किया, वहां से आते आते दो तीन अच्छे पत्थरे गोल गोल दिखे, उसको वहां से वो लेके आया। तो कहते हैं तो शाम की सरजमीन में देखा तो वहां चुनाचे वो अपने साथ एक बुत ले आया, उसका नाम था हुबुल। देखा ये फेमस मशहूर बुत था वो जमाने का, जैसे आप आगे चलकर देखेंगे सुनेंगे बद्र के मौके पर जब अबू सुफियान अभी मुसलमान नहीं हुए थे, बहुत धूल गुबार उड़ रहा था, तो अबू सुफियान ने पूछा अफीकुम मोहम्मद, क्या मोहम्मद अभी जिंदा है? एक तरफ मुसलमान है, चेहरे पूरे खून से शराबूर हैं, कौन क्या है मालूम नहीं हो रहा है, धूल उड़ रही है, खून में लुतपुत चेहरे हैं। तो वो अबू सुफियान पूछ रहा है अफीकुम मोहम्मद, तो अल्लाह के नबी से फरमाया कि खामोश हो, बोलो नहीं, क्या अभी जवाब नहीं दो। तो फिर पूछता अफीकुम इब्न कहाफा, क्या तुम में अबू बकर हैं, क्या तुम में उमर हैं? बाद में बोलता सब खत्म हो गए। तो उस वक्त उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को गुस्सा आया, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया। फिर तीनों को बोलने के बाद उसने क्या कहा, उलू हुबुल, क्या कहा उसने, उलू हुबुल, हुबुल की जय हो। तो उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहा अल्लाहु अअला व अजल, अबू सुफियान क्या कहता है, अल्लाह तो सबसे बुलंद और बरतर है। अपनी बात वो तब तक खामोश है, लेकिन अल्लाह पर जब बात आई, अल्लाह के मुकाबले में एक बुत को बड़ा बनाने की कोशिश की गई, तो उन्होंने कहा अल्लाहु अअला व अजल। तो यही तस्वुर हर बच्चे के दिलो दिमाग में होना चाहिए, आपका मेरा रब अल्लाह है, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसी अल्लाहु अकबर को लेकर हम जीते हैं, इसी ला इलाहा इल्लल्लाह पर हम मरते हैं, इसी ला इलाहा इल्लल्लाह पर हम मुसलमान हैं, इसी पर कभी हम आंच नाने नहीं देंगे। हम कुछ भी हैं लेकिन सबसे पहले मुसलमान हैं, हमारी इस्लामी शनाख्त, इसको जिंदा रखना जरूरी है। उस वक्त हजरत उमर ने क्या कहा अबू सुफियान से, अरे तुम्हारे लोग मर गए हैं वो तो जहन्नम में जाएंगे, लेकिन हमारे लोग जो गए हैं वो शहीद हैं, अल्लाह ताला ने उनके लिए जन्नत तैयार कर रखी है। तो ये बुत लाने वाला सबसे पहले मक्के में क्या नाम था उसका, अम्र इब्न लही। हम लोगों ने सोचा कि चलो रोजाना का जो दर्स होता है सीरत का, हफ्ते में एक बार इसके सवालात कर लिए जाए, इनामात भी रखे जाए, इसका बड़ा फायदा होता है।
तो याद रखें आप कि सीरत में जो बातें हम बोलते हैं कि उसको अगर याद रखते हैं तो इसका बड़ा फ़ायदा होता है। तो हुबल एक बुत था, उसके बाद कदीम बुतों में से एक बुत और भी था, मनात। मनात एक भी और बुत था उस ज़माने में। ये सारे बुत उस ज़माने में जमा हुए और फिर रफ्ता रफ्ता बुतों की तादाद बढ़ती गई। ये दो तो ये लाया था, उसके बाद फिर बढ़ती गई। फतह मक्का के वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब काबितुल्लाह के अंदर दाखिल हुए, कुरान मजीद की आयत पढ़ने लगे, वकुल जाल हक वजहकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। 360 बुत थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में आसा था, छड़ी थी, छड़ी से बुतों को गिराते गए उंधे मुंह और फिर उनको जला दिया गया। 360 बुतों को क्या कर दिया? जला दिया। देखा, बुत ऐसे होते हैं, जो भी अच्छा आदमी बनता है उसका बुत बना लिया जाता, जो भी अच्छा आदमी दिखता था उसका बुत बना लिया जाता था। तो इस तरह ये बुत मक्के में दाखिल हुए। और इसी तरह कुछ बातें हैं हमारे साथ कि अम्र इब्ने लुही, जिसने सबसे पहले बुत लाया था, दौरे जाहिलियत के मुशरिकीन बुतों के पास मुजावर बनकर बैठते थे। आज मुजावर कहाँ बैठते हैं? खबरों के पास बैठते हैं। वो जमाने में मुजावर कहाँ बैठते थे? बुता के अतराफ बैठते थे। किताब में है, मैं क्या बोलता नहीं हूँ, हाँ ये सारी बातें किताब में लिखी हुई। दौरे जाहिलियत के मुशरिकीन बुतों के पास मुजावर बनकर बैठते थे, उन्हें जोर जोर से पुकारते थे। हाँ, एक दूसरी चीज इन्होंने कहा, बुतों का हज और तवाफ करते हैं, बुतों के अतराफ घूमना, जैसे खबरों के अतराफ बुत नहीं। इसीलिए हम लोग सर पीटते हैं, अरे ये शिर्क मत करो, ये खबर परस्ती मत करो, लोगों को लगता है कि हम कुछ ज्यादा बोलते हैं। अरे तुम वही कर रहे हो जो मक्के के मुशरिक उस जमाने में करते थे। हाँ, तो इसीलिए कहते हैं बुतों का हज और तवाफ करते थे, बुतों के लिए नजराने पेश करते थे। वहां हुंडियां होती थी, जैसे आजकल हुंडी नहीं, हुंडियां होती थी, बुतों के लिए नजराने पेश करते थे और कुर्बानी के जानवर भी वहां जबा होते थे। ये बुतों के लिए सब कुछ करते थे, कुर्बानी के जानवर भी वहां होते थे, जैसे कहते हैं कुरान मजीद की। और बहुत सारी बातें इन्होंने कहा कि कैसे कैसे कुर्बानी के जानवरों में कैसे छोड़ा जाता था। तो कहते हैं बुहैरा साइबा, अलग अलग जानवर, जैसे आप कहीं बकरा लेने जाएं या कोई भी जानवर लेने जाएं तो जानवर वाला कहेगा कि सारे जानवर बेचूंगा लेकिन वो बकरा नहीं बेचूंगा। बोला कि वो क्यों नहीं बेचेगा, वो किसके लिए रखा है? अब वो अपने लिए रखा है, वो सांड है, वो किसी बुत के लिए रखा है, उसको वो नहीं बेचेगा। बिल्कुल ही वो जमाने में भी होता था। इसी तरह कुछ और बातें इन्होंने यहाँ लिखी हैं कि कैसे कैसे वो बुतों के साथ चीज़ें ये करते थे। एक और चीज़ मुशरिकीन अरब में जो चीज़ राइज थी वो अज़लाम था। अज़लाम के माने तीर डालना, कहीं जाना होता तो तीन तरह के तीर उनके पास होते थे। एक में लिखा होता इफाल, एक में लिखा था लातफाल, एक में खाली होता था। अगर कहीं बाहर जाना है तीनों उठा के सब फेंकते, उसमें अगर आता कि जाओ तो जाते, नहीं आ नहीं जाओ तो नहीं जाते, अगर खाली आता तो और एक बार डालते। तो उनकी किस्मत ऐसी होती थी। जैसे आजकल अगर कोई बाहर निकलता है, कोई बेवा औरत रस्ते से चले आती वापस आ जाता, अरे नहीं काम नहीं होगा, बिल्ली आ गई तो वापस आ जाता है। तो बिल्कुल वही वो जमाने में भी होता था जैसे वो कहते हैं। तो उसके बाद एक जुवे का भी इन्होंने जिक्र किया है कि अरबों के ज़माने में दीन की क्या हालत थी, कैसे वो जुआ खेलते थे। और इसी तरह दीन इब्राहिमी में कुरैश की बिदात, कैसा दीन इब्राहिमी को इन्होंने बिगाड़ दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो तौहीद की दावत दी लेकिन इन्होंने क्या कर दिया, उसे बिगाड़ दिया। कैसे बिगाड़ा, क्या क्या चीज़ें उसमें पेश आई, इंशाअल्लाह हम लोग कल के दर्स में इसे सुनते हैं। आप हमारे साथ रहें, माशाअल्लाह बहुत सारी अच्छी बातें आपके समझ में आएंगी। हो सकता है अल्लाह ताला इससे मुझे और आपको कोई फ़ायदा दे। और अल्लाह के नबी की ज़िंदगी को पढ़ने से बेहतर क्या हो सकता है। रमजान के इन दिनों में आपने कुरान सुना, साहिब कुरान के ताल्लुक से भी जाने,
साहबे कुरान ने कैसी ज़िंदगी गुजारी, कैसी सहबतें उठाई, कैसे ज़माने ने उनके साथ सलूक किया, आपने कैसे अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए कुर्बानियाँ दी, उसका जिक्र खैर से बढ़कर क्या हो सकता है। हाँ, तो ज़रूरी है कि कल अगर हम हशर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों कौसर का पानी पीना चाहते हैं तो कम अज़ कम मालूम तो हो कि आपकी ज़िंदगी किस नशेब व फराज से गुजरी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बार बार दरूद पढ़ते रहा करें, इससे दुआएं बहुत मकबूल होती हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे। इंशाअल्लाह कल हमारे साथ है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो साफ सुथरा दीन लाया था, कुरैश ने उसमें कैसी कैसी बिदातें ईजाद कर दी, इंशाअल्लाह इसकी तफसील कल के दर्स में हम सुनते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको रमज़ान की इन मुबारक सातों की कदर करने की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।